हेलो दोस्तों, हम आपको जो वीडियो में दिखाया जा रहा है उसमें फुल स्पेक्ट का सिग्नल है और 4 रूट हैं और 1 कॉलिंग ऑन है। अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे कि कॉलिंग ऑन का क्या काम रहता है और फुल स्पेक्ट का क्या काम रहता है और रूट का काम कैसे करता है। फुल स्पेक्ट में 2 येलो रहेंगी, 1 रेड रहेगी और 1 ग्रीन रहेगी। और कैसे काम करेगा, अगले वीडियो में फुल जानकारी। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। धन्यवाद। एसएनटी से जुड़े वर्ग के लिए भी आगे शेयर